हैं? ये क्या? मोटरसाइकिल साइकिल कैसे बन गई? अभी तो मैंने मोटरसाइकिल वॉश की थी। अरे हाँ भाई, कितनी देर है मोटरसाइकिल वॉश होने को? कितनी देर से खड़ा हूँ। तुम्हारी मोटरसाइकिल ही वॉश कर रहा हूँ भाई। हैं? अबे ये तो साइकिल है। अभी तो तुम मेरी मोटरसाइकिल वॉश कर रहे थे और ये कैसे हो गया? मेरी मोटरसाइकिल कहाँ गई है? तुम्हारी मोटरसाइकिल ही कर रहा हूँ भाई इस साइकिल के बाद। इस साइकिल के बाद क्या? अभी तो मैंने देखा अपनी आंखों से मेरी मोटरसाइकिल वॉश कर रहे थे, अभी इधर साइकिल आ गई है।